सपनों का जहाँ छोटा साशिया सपनों का जहाँ छोटा साशिया मिलेगी खुशी मिलेगी खुशी जहाँ मुझे को ले चली मुझे माफ कर दो पलक मैंने बहुत सी बाते चिपाई है तुमसे मैं तुम्हारे प्यार के लायक नहीं है लेकिन मैं क्या कर जब भी मैं तुम्हारे करीब आने की कोशिश करता हूं किसमत हमारे पीच दूरियां ले आती है मैं सब कुछ परदाश कर सकता हूं लेकिन तुम्हारी आखों में अपने लिए नफरत परदाश नहीं कर सकता हूं मैं मजबूर हूं पलक हूं बहुत बेबस हूं मैं ना मैं तुम्हारे पस में हूं और ना ही अपने जिंदेगी हम दोनों का इंतहान ले लिए काश काश तुम मेरी मजबूरी समझ सकती फिर भी मैं अपना रिष्टा निदाओंगा मुझे याद है कल तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाना है जब हमारा पच्चा होगा तब हम वाकवी में ऐसे बंतन में बन जाएंगे जिसे कोई तोड़ नहीं पाए मैंने अज भगवाय से प्रात्ना की है कि आज पलक जल्दी से आएगी और हम सब को खुश खबरी देगी अरे मैंने तो पलक का कमरा ऐसी सजाया है कि वह देखती ही खुश हो जाएगी वही मैं तो अपने पोते को पड़ाई के लिए एबरॉड बेजूगा और जब वो और मेरे जितनी भी अधूरे सपने हैं वो पूरे करेगा भई मैं तो अपने परपोते की खुशी देखने के लिए पचास साल और जियूंगा जहां एक साल के दिन पचास हजार होंगे अरे जब मैं पैदा हुआ था और चंदकान पैदा हुआ था तो पुरे शहर में मिठा वटेगी पुरे बंबई शहर में वटेगी अरे जागिर्दार गुरूप अफ इंडस्ट्रीज और जागिर्दार खांदान को वारिस मिला है को ऐसी वैसी बात नहीं है अरे उसके साथ खेलने में हमारा बुठापा काँ बिद जाएगा पता भी नहीं चलेगा पिलकुल न आहे हैं अरे देखो, पलक भी आगे, अरे, आवो बिटाओ पलक बिटाओ, सबसे पहले एक मुवमीठा करो, फिर मिठी खवर सुना ना, चलो अरे, आवो बिटाओ, बामेजी, डौक्टर नेवस्जेका, इमें कवी मानेवस्देगी झाल झाल